नमस्कार भाई साहब। नमस्कार बटी भाई, नमस्कार। वीडियो देखने वाले भाइयों को भी राम राम। धन्यवाद जी। तो आज की शॉर्ट वीडियो में कितने पशु धन है? यही दो तीन ही दिखाते हैं बटी भाई। दो तीन ही दिखाते हैं, हाँ वैसे जी, दिखा देते हैं जी। हाँ दो जी। जोटियां दिखा देते हैं ना दो जी। जोटी दिखा देते हैं। ठीक है जी। और सबसे पहले मोबाइल नंबर एड्रेस कंफर्म करा दें। मोबाइल नंबर 94 602 6528 जी और एड्रेस जिला श्री गंगानगर, स्टेट राजस्थान। बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन से 2-2.5 किलोमीटर अपना फार्म है, जो कोका कोला फैक्ट्री मोहनपुरी रोड पे, बाम्बू फार्म हाउस। ठीक है जी। हाँ जी। तो पहले नंबर भैंस की डिटेल। ये दूसरे की जोटी है जी। जी 15-16 किलो दूध है इसके नीचे, पर 15 किलो पे सौदा कर ले जी। 15 किलो पे सौदा कर ले, थोड़ा हाँ हिला जी, दो जी ना। हाँ जी। कोई थनों भाई की और की साफ सुथरी है जी। और बहुत बच्चा ही क्या है प्यारी जी? है पीछे जी। पीछे कटड़ी है, लोटरी है जी। पीछे कटड़ी लॉटरी है जी। लोटरी है जी। फुल हाइट लेंथ की है जी। बहुत ही प्यारी है जी। 16 किलो दूध 15 में पास कर हाँ, लीजिए। ये यही कटड़ी ये है। कटिया है जी, हाँ बिल्कुल जी, यही कच्ची कटड़ी है जी। 15 दिन की ब्याई है जी। ठीक है जी। और दाम इसका क्या रहेगा? इसका 1,40,000 रुपए जी। 1,40,000 रुपए में घर पहुंच। घर पहुंच 800 किलोमीटर दायरे के दायरे अंदर। के अंदर जी। ठीक है जी। और फार्म से लेंगे तो? फार्म से लेंगे तो ये 5,000 कम कर दे जी। अच्छा जी। 5,000 रुपये कम कर दे हाँ फार्म से जी, लेंगे तो जी। हाँ जी। ठीक है जी। रेट में मान सम्मान होगा कुछ? मान सम्मान करके ही बताया बाटी भाई। अच्छा कोई जी। कर देंगे मौके पे 400-500, कोई बड़ी बात ठीक। नहीं होती जी। कोई तो ले आगे तो दूसरे नंबर वाली जोटी। ये एक हीरा है जी, एक ही तरह का जी। जी। कोई भाई ले जाएगा तो याद करेगा। अच्छा जैसे जी। मर्जी जा बैठ जाओ, थप्पी अच्छा। मार के कहीं बैठ जाओ। अच्छा जी। ऐसे नहीं है भी हिल जाएगा। ठीक है जी। बच्चा इतनी सेट शांत हो गया, स्वभाव की है। बहुत ही ठंडे स्वभाव की है जी। तो मुर्रा जोटी, छोटा छोटा सींग है जी। हाँ जी, ठीक है जी। बाहर अपनी गली में मेरे लॉन्ग वीडियो में धारे मारी थी, हाँ। पसंद गई थी है ना। मौसम की देख लो, बिल्कुल धारे सही मारते है। हुए इतनी प्यारी ठंडी। कोई कह दे भाई आप बाल्टी नीचे रख दो, जो लात ला देगी तो भैंस फ्री। अच्छा जी। हाँ। और दांतों में? दांतों में खीरी है भाई साहब, 2 ही दांत हो अभी। दो ही दांत हुए हैं। 2 ही दांत हो, ये दो मात्र दांत 2.5 साल की जोटी। हुई है जी। देख के तसल्ली करके लेके जाए। अच्छा जी। अगर इसने चौके दिखा दिए तो जोटी फ्री होगी। अच्छा जी। हाँ जी, जोटी फ्री है। हाँ। चुवाई दो दुआई की दांत नरम। है। सोने वर्गी है जी, मैंने आपको कह दिया सोने और वर्गी। दाम क्या रहेगा जी? दाम इसका 1.5 लाख रुपए जी। 1.5 लाख रुपए जी। हाँ जी। घर पहुंच। घर पहुंच 800 किलोमीटर दायरे के अंदर। दायरे के अंदर, 800 किलोमीटर दायरे के अंदर। ये तो एक तरह की एफडी है भाई साहब, जो ले गया वो एफडी है एक तरह की। और फार्म का दाम क्या रहेगा जी? फार्म का 1,45,000। 1,45,000। 45,000 इसमें मान सम्मान हो जाएगा। मान सम्मान करके। ठीक है जी। ओके। ओके भाई।